Hello all, I Jatin welcomes you all to our YouTube channel A to Z Softech. Here you will get educational videos related to NCERT subjects and technical subjects based on computer science. If you find our videos helpful to you, please like and share the videos, do subscribe the channel and hit the bell icon to get updates about new videos. To get more clarity on the topic, watch the video till the end. Please feel free to post your queries in the comment section just below the video. You can reach to us using our email, WhatsApp and Telegram channel. The link is provided in the description box below the video. You can find our video using hashtag JatinSir, hashtag A2ZSoftTech. Now, let's start with the topic. Previously, we have discussed hardwired control unit. Today we are going to discuss microprogrammed control unit. Control unit is a part of processor which basically perform the control operations like what to do, when to do and from where to do. Kya operation karna hai, kaun se operand pe karna hai, kahan se operand liya jayega, etc. etc. Ye sare function hote hain control unit ke. Control unit banane ke do tarike hain. First is hardwired control unit, which we have discussed earlier. Now, this is micro-programmed control unit. Means, you can design control unit using micro-program. Micro-program means the program which consists micro-instructions. Program which consists micro-instructions are known as micro-program. Okay? So, micro-program ki agar definition aap se puchhi jaye, then what will be the definition of micro-program? Microprogram is a program which consists of micro instruction. Okay. Now, as you are seeing in the diagram, there are multiple blocks divided. The first one is fetch cycle routine. Fetch cycle routine. Second is indirect. Third is interrupt. And further is execute. Okay. If you remember, in hardwired control unit, we have also discussed these four routines using PQ signals. Using PQ signals, we have discussed fetch, indirect, execute and interrupt. So, all those four operations will execute using micro instructions now. Now, this diagram is basically a memory block. This diagram is basically a memory block. And a memory block consists of micro instructions. Okay. In the first block, fetch cycle routine, in the first block, there are lots of instructions. In this block, these dots means lots of instruction is there. And in case of fetch cycle, the next or the last instruction will be jump to indirect or execute. Means, first of all, you will have to fetch the instruction. Now, when you fetch the instruction from the memory, after fetching operation, next will be either indirect operation or execute operation will be there. Okay, either indirect or execute operation will be there. So, the last instruction of this routine, the last instruction of this routine will be either jump to indirect section or jump to the execute section. If you jump to the indirect section, then control will shift from here to here. From first module to second module. If the instruction is of indirect, then the control will transfer to the indirect cycle, indirect routine. Okay. Now, after indirect addressing, there are so many instructions already there, which will perform indirect addressing. Now, you have fetched the instruction, you have done the addressing, now the task is to execute. Now, the task is to execute the operation. So, the last instruction of indirect cycle will be jump to execute. Last instruction of execute cycle will be, last instruction of indirect cycle will be jump to execute. You will jump on the execute section to jump the to execute the instruction, to execute the instruction. So what will happen now? Start karenge routine 1 se, yahan se pehli instruction start hoga, chalta rahega, last mein aaya
जंप टू इनडायरेक्ट, तो कंट्रोल यहां से शिफ्ट होकर यहां आ जाएगा। सेकंड मॉड्यूल एग्जीक्यूट होगा, लास्ट इंस्ट्रक्शन आया जंप टू एग्जीक्यूट, तो कंट्रोल यहां से उठेगा और एग्जीक्यूट सेक्शन में, यानी कि दिस वन द फोर्थ सेक्शन, एग्जीक्यूट सेक्शन ये रहेगा, तो आप यहां आ जाएंगे। एग्जीक्यूशन करने के बाद अब वो क्या कह रहा है, जंप टू ऑपकोड रूटीन, अनदर रूटीन मस्ट बी देयर, एक और कोई रूटीन होगा इसमें, ओके लाइक आपने अभी तीन बनाए हैं, एक और रूटीन बना लीजिए ऑपकोड रूटीन। ऑपकोड रूटीन क्या करेगा, ऑपकोड रूटीन क्या करेगा, वापस से ऑपकोड पे जाएगा। अब कौन सा ऑपरेशन आपने एग्जीक्यूट करना है उस ऑपकोड पर जाकर एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। ओके नाउ अंडरस्टैंड दिस, द सीक्वेंस लाइक फेच इनडायरेक्ट इंटरप्ट एंड एग्जीक्यूट, देयर इज नो नेसेसिटी कि आप इसको इसी सीक्वेंस में रखें। ओके यू कैन चेंज द सीक्वेंस, आपको याद करने की जरूरत नहीं, आपको बस ये याद रखना है कि ये चार स्टेप्स परफॉर्म करने हैं, फेच इनडायरेक्ट इंटरप्ट एग्जीक्यूट। ओके किसी को भी आप आगे पीछे लिख सकते हो, इट इज लाइक अ प्रोग्राम, किसी भी फंक्शन को आप कहीं पर भी डिफाइन कर सकते हो, जहां आपको वो फंक्शन एग्जीक्यूट करना है, कॉल कराना है, बस आपको उस फंक्शन का नाम वहां पर लिखकर कॉल करा लोगे। सी लैंग्वेज में आपने प्रोग्रामिंग में किया होगा, किसी फंक्शन को आप पहले बना रहे हो, किसी को आप बाद में बना रहे हो, बट आपको जहां जो फंक्शन यूज करना है आप रेंडमली उस फंक्शन को वहां यूज कर सकते हो। सो इसको बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, आप ऊपर नीचे बना सकते हो, बट रिमेंबर लाइक व्हाट विल बी द लास्ट इंस्ट्रक्शन ऑफ द मॉड्यूल्स, व्हाट विल बी द लास्ट इंस्ट्रक्शन ऑफ दीज मॉड्यूल्स, वो ध्यान रखना है आपको कि कौन कौन सी लास्ट इंस्ट्रक्शन होंगी इस मॉड्यूल्स की। क्लियर। सिमिलरली जैसे आपने तीन चार सेक्शन बनाए हैं, और भी मल्टीपल सेक्शंस नीचे हो सकते हैं, और भी नीचे मल्टीपल सेक्शंस हो सकते हैं, और वो सेक्शंस को भी इसमें कोई नाम नहीं दिया गया। फॉर एग्जांपल जैसे एक सेक्शन ये बना लेते हैं, हम ये मॉड्यूल बना लिया ऑपकोड के लिए, जो है फिफ्थ वन, सिक्स सेवन्थ एट अप टू एंड मॉड्यूल्स आपने तैयार कर लिए एज पर योर डिजाइन और रिक्वायरमेंट। ओके एंड इनमें लास्ट इंस्ट्रक्शन आपने लिखी जंप टू फेच और इंटरप्ट, जंप टू फेच और इंटरप्ट, आइदर आप ये मॉड्यूल खत्म करने के बाद नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करोगे, या कोई इंटरप्ट आएगा तो उसको एग्जीक्यूट करोगे। ओके इंटरप्ट के बारे में मैंने बताया था आपको, इंटरप्ट इज अ एबनॉर्मल और अ स्पॉन्टेनियस, एबनॉर्मल और अ स्पॉन्टेनियस टर्मिनेशन ऑफ द करंट एग्जीक्यूशन, मीन्स करंटली आप जो भी कुछ एग्जीक्यूट कर रहे हो अचानक से रेंडमली एबनॉर्मली स्पॉन्टेनियसली लाइक तुरंत, उसको अगर आपने एग्जीक्यूशन को टर्मिनेट किया, देन दैट टर्मिनेशन इज नोन एज इंटरप्ट, वो एक इंटरप्ट जनरेट होगा, एंड वेन एवर द इंटरप्ट इज देयर, सो उस इंटरप्ट को हैंडल किया जाएगा। इंटरप्ट इज लाइक कि आपका रन टाइम कोई एक्सेप्शन जैसे आ जाती है, आप कुछ एग्जीक्यूशन कर रहे हो और वहां रन टाइम पर कोई प्रॉब्लम आ गई आपको, दैट इज बेसिकली एन इंटरप्ट। ओके और जब भी कोई इंटरप्ट जनरेट होता है, देन यू हैव टू हैंडल दैट इंटरप्ट। ओके उस इंटरप्ट को हैंडल करना होता है। फॉर एग्जाम्पल लाइक अ प्रोग्राम इज कंटिन्यूसली एग्जीक्यूटिंग, इट्स अ कैलकुलेटर प्रोग्राम, समवन एंटर्ड डिवाइजर एज जीरो, समवन एंटर डिवाइजर एज जीरो मींस उसने थ्री को जीरो से डिवाइड किया, लॉजिकली आपका प्रोग्राम बिल्कुल ठीक है, कैलकुलेटर भी सही है आपका, चल रहा है एकदम, बट व्हेन यू एंटर डिवाइजर एज इक्वल्स टू जीरो, इट मींस कि अब वो डिवीजन परफॉर्म नहीं कर पाएगा, अब वो ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होगा। ओके तो वो एक प्रॉब्लम है, इसको हम एक्सेप्शन बोलेंगे इन केस ऑफ प्रोग्रामिंग। यहां आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूं दैट इंटरप्ट क्या है, तो अचानक से क्या होगा, एबनॉर्मल टर्मिनेशन होगा आपके प्रोग्राम का, एंड दैट एबनॉर्मल टर्मिनेशन विल कॉज प्रॉब्लम, दैट एबनॉर्मल टर्मिनेशन विल कॉज अ प्रॉब्लम। नाउ उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन कैसे लिया जाएगा, आप उस इंटरप्ट को हैंडल करोगे, लाइक जैसे कोई इंटरप्ट आती है, फॉर एग्जांपल मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, सडनली समवन कॉल्स मी, ओके सो होगा क्या, मैं उसकी बात का जवाब दूंगा और जो करंट एग्जीक्यूशन चल रही है वो रुक जाएगी। इफ अ स्टूडेंट आस्क्स अ डाउट, तो मैं क्या करूंगा, अपना जो लेक्चर पढ़ा रहा हूँ इसको रोकूंगा और उसका डाउट क्लियर करूंगा, दैट इज बेसिकली इंटरप्ट हैंडलिंग। ओके इंटरप्ट हैंडलिंग करनी है तो उसकी क्वेरी, जो भी क्वेरी है, सर मुझे हार्डवायर्ड कंट्रोल यूनिट दोबारा बता दो, ओके लाइक क्वेरी इज कि हार्डवायर्ड कंट्रोल यूनिट दोबारा बता दो, सो व्हाट विल आई सपोज टू डू, मैं उसको हार्डवायर्ड कंट्रोल यूनिट के बारे में ही बताऊंगा, इट मींस जो क्वेरी आई है उसी क्वेरी को फेच करूंगा मैं, सो द लास्ट इंस्ट्रक्शन
लास्ट इंस्ट्रक्शन इन इंटरप्ट साइकिल इज जंप टू फेच, इज जंप टू फेच. व्हाई? बिकॉज फेच करेंगे आप इंस्ट्रक्शन, जो भी इंटरप्ट जनरेट हुआ है वो इंटरप्ट क्या कहना चाह रहा है उस इंटरप्ट को सॉल्व करने के लिए आप फेच साइकिल के पास जाएंगे एंड यू विल फेच द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, मींस इंटरप्ट इंस्ट्रक्शन, एंड यू विल एग्जीक्यूट दैट इंस्ट्रक्शन. ओके? एंड देन जब आप फेच के पास जाएंगे तो फेच के बाद फिर अगेन वो इनडायरेक्ट, एग्जीक्यूट और वो सारे स्टेप्स वहीं से एग्जीक्यूट और उसी तरीके से चलना ये पूरा स्टार्ट हो जाएगा. अगर आपको ज्यादा याद नहीं रहता, पांच नाम याद रख लो, फेच, इनडायरेक्ट, इंटरप्ट, एग्जीक्यूट और IOF. IOF इज इनपुट आउटपुट. IOF इज इनपुट आउटपुट रूटीन, जो IO डिवाइसेस होंगी उन IO डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए. ओके? वो IO डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए, लाइक आप इनपुट किसी इनपुट डिवाइस कीबोर्ड से दे रहे हो या आउटपुट आप किसी पर्टिकुलर फाइल में प्रिंटर पे ले रहे हो, तो आपको उसके लिए भी इंस्ट्रक्शन कंट्रोल यूनिट में लिखनी पड़ेगी. दिस कंट्रोल यूनिट इज बेस्ड ऑन माइक्रो इंस्ट्रक्शंस, दैट्स व्हाई दिस कंट्रोल यूनिट इज नोन एज माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट. अनदर वन व्हिच वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर वाज हार्डवायर्ड कंट्रोल यूनिट. इन दैट केस द कंट्रोल यूनिट डिजाइन, यानी कि जो कंट्रोल यूनिट का डिजाइन है, दैट वाज कंप्लीटली डिपेंड्स ऑन द हार्डवेयर कॉम्पोनेंट्स. हार्डवेयर कॉम्पोनेंट्स कौन से थे जो हमने पहले पढ़े हैं? टाइमिंग, सिग्नल, क्लॉक, डिकोडर, एडर, सब्ट्रैक्टर, कॉम्प्लीमेंटर. ओके? इन सब की आउटपुट्स आपके पास कंट्रोल सिग्नल के फॉर्म में आती है. जब आप हार्डवेयर को कनेक्ट करके हार्डवेयर की हेल्प से एक कंट्रोल यूनिट बनाते हो, दैट इज हार्डवायर्ड कंट्रोल यूनिट. और जब आप माइक्रो इंस्ट्रक्शंस की हेल्प से एक प्रोग्राम की हेल्प से कंट्रोल यूनिट तैयार करते हो, दैट इज नोन एज माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट. ओके? माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट. नाउ दिस इज नॉट कंट्रोल यूनिट. ये जो डायग्राम है कंट्रोल यूनिट का डायग्राम नहीं है, कंट्रोल मेमोरी का डायग्राम है. ओके? कंट्रोल मेमोरी मींस जहां पर आपने पूरी कंट्रोल यूनिट के लिए इंस्ट्रक्शंस लिखी होंगी, दैट पार्ट इज नोन एज कंट्रोल मेमोरी. Control memory is what? Where you have kept all the instructions, all the micro instructions for your control unit. That part of memory is known as control memory. Okay? So next is control unit micro architecture. Control unit ka architecture kaise hoga? Ab wo dekhiye. Abhi aapne jo dekha tha, that was control memory. Ab hoga control unit architecture. Control unit ka architecture kaise banega? This is a control memory. जो अभी आपको पहले बताया था, जिसमें बहुत सारे अलग अलग ब्लॉक्स मॉड्यूल्स बने हुए हैं, दैट इज कंट्रोल मेमोरी. ओके? दिस कंट्रोल मेमोरी गिव्स इनपुट टू कंट्रोल बफर रजिस्टर. बफर रजिस्टर इज अ टेम्पररी स्टोरेज, जिसमें यहां से जो कंट्रोल सिग्नल्स निकलेंगे बफर में जाएंगे एंड देन वो बफर से आगे फर्दर आपके प्रोग्राम और प्रोसेसर में कंट्रोल ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे. ओके? The input is coming from control address register. Control address register क्या कहेगा? Like एक example हमने hardwired control unit में देखा था, control signal है like C2, C3, C4, C5. Okay? कौन सा control signal क्या काम कराएगा? वो उसके address से पता लगेगा. Like C2, one control signal is there C2. C2 wants to access this portion of the memory. C2 wants to access this portion of the memory. इट मीन्स C2 को ये वाला ऑपरेशन परफॉर्म करना है एंड इट इज पॉसिबल दैट दिस पर्टिकुलर लोकेशन कंसिस्ट ऑफ फेच रूटीन और इंटरप्ट रूटीन और एग्जीक्यूट रूटीन. सो उस कंट्रोल सिग्नल से पता लगेगा कि वो कंट्रोल मेमोरी के कौन से पार्ट को एक्सेस कर रहा है और उस पार्ट पर जो प्रोग्राम, जो इंस्ट्रक्शन, जो माइक्रो इंस्ट्रक्शन लिखी होंगी, वो इंस्ट्रक्शन उस टास्क को परफॉर्म करवाएंगी. Okay, that instruction will be transferred to buffer register one by one, and then this buffer register will execute them all. Okay, now this is a sequencing logic. Sequencing logic means 1, 2, 3, 4 and so on. एक sequence बना रहा है. एक operation के लिए multiple control signals आ सकते हैं. वो सारे control signals क्या होंगे? Sequencing logic से generate होंगे सारी sequence 1, 2, 3, 4. सारी सीक्वेंस जो है वो कंट्रोल मेमोरी को और एड्रेस रजिस्टर दोनों को
ट्रांसपोर्ट की जाएगी, सो दैट की वन इसके लिए भी और इसके लिए भी, दोनों के लिए कॉमन वन रहेगा. दिस इज द फर्स्ट, दिस इज द सेकेंड, दिस इज द थर्ड, सो दैट द टाइमिंग और द सिंक्रोनाइजेशन विल बी देयर. ओके, बिकॉज इन हार्डवायर कंट्रोल यूनिट हमारे पास क्लॉक और टाइमिंग सिग्नल हार्डवेयर में थे, तो हम वहां से जनरेट करा रहे थे. बस यहां पर हमारे पास कोई हार्डवेयर यूनिट नहीं है टाइमिंग की, तो हमने क्या किया, एक सीक्वेंस लॉजिक लगाया है. सीक्वेंस लॉजिक क्या है, वो दोनों को बताएगा कि वन है अगर तब तक ये काम करना है. इट इज लाइक एक फॉर लूप लगाया आपने, व्हेन आई इज इक्वल्स टू वन डू दिस, पांच इंस्ट्रक्शन लिखी आपने, वो पांच इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होंगी, फिर आई की वैल्यू टू होगी, फिर वो पांच इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होंगी, फिर आई की वैल्यू थ्री होगी, एंड सो ऑन. सो आई की वैल्यू जब तक वन रहेगी तब तक ये सारी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करनी है. इन सेम मैनर सीक्वेंस लॉजिक की वैल्यू वन होगी तो वो एड्रेस रजिस्टर में जाएगा, रीड दिस, एंड वही वन वैल्यू यहां पास होगी दैट दिस पोर्शन ऑफ द मेमोरी मस्ट बी रीडेड, सो इसकी सारी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करो, देन सीक्वेंस लॉजिक विल बी अपग्रेडेड और रीसेट. दैट डिपेंड्स कि ऑपरेशन अगर कंप्लीट हो गया है तो सीक्वेंस लॉजिक को रीसेट करेंगे, अगर ऑपरेशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो सीक्वेंस लॉजिक इंक्रीज करता रहेगा. ओके, व्हेन एन इंस्ट्रक्शन कंप्लीटेड सक्सेसफुली सीक्वेंस काउंटर रीसेट टू जीरो. एक इंस्ट्रक्शन में 10 सीक्वेंस लगेंगी तो वो 1 2 3 4 अप टू 10 चलेगा. वंस द इंस्ट्रक्शन इज एग्जीक्यूटेड सक्सेसफुली देन दैट सीक्वेंस लॉजिक विल बी रीसेट टू जीरो फॉर नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, एंड इन केस ऑफ नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन अगेन वो जीरो से स्टार्ट होकर अपना सीक्वेंस कंप्लीट करेगा. नाउ सी कंट्रोल मेमोरी, इट सेट्स द स्टोर्स ऑफ, इट स्टोर्स द सेट ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शंस एज आई टोल्ड यू अर्लियर. कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर, एड्रेस रजिस्टर है तो एड्रेस ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन, इट कंटेन्स द एड्रेस ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन. कंट्रोल बफर रजिस्टर है, बफर रजिस्टर मीन्स टेम्परेरी स्टोरेज. ओके, व्हेन एन इंस्ट्रक्शन इज रीड फ्रॉम कंट्रोल मेमोरी, कंट्रोल मेमोरी से एक इंस्ट्रक्शन रीड करेंगे, उसके बाद उस इंस्ट्रक्शन को हम ट्रांसफर करेंगे बफर रजिस्टर में, इट इज ट्रांसफर टू कंट्रोल बफर रजिस्टर. ओके, नाउ रीडिंग अ माइक्रो इंस्ट्रक्शन फ्रॉम कंट्रोल मेमोरी इज सेम एज एग्जीक्यूटिंग दैट माइक्रो इंस्ट्रक्शन. कोई इंस्ट्रक्शन आप कंट्रोल मेमोरी से रीड कर रहे हो, इट मींस यू आर एग्जीक्यूटिंग दैट माइक्रो इंस्ट्रक्शन. ओके, यू आर एग्जीक्यूटिंग दैट माइक्रो इंस्ट्रक्शन. नाउ सी द सीक्वेंसिंग लॉजिक, इट लोड्स द कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर एंड इशू अ रीड कमांड. जीरो, ओके डू दिस, वन डू दिस, टू डू दिस, थ्री डू दिस. नाउ थ्री के बाद हो सकता है टर्मिनेट हो जाए, इट मींस उसने एक कमांड इशू की है रीड ऑपरेशन करने के लिए, दैट 0 1 2 3 इन पे ऑपरेशन परफॉर्म हो गया, देन अगेन वो रीसेट हो जाएगा 0, एंड 0 से रीसेट हो गया, इट मींस अब वो उसका टर्मिनेशन हो गया, वो ऑपरेशन कंप्लीट हो गया. क्लियर. नाउ फंक्शनिंग ऑफ माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट, नाउ दिस इज माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट. अब बात करेंगे हम कंट्रोल यूनिट की. Now, this is the diagram for control unit. See, first of all, we have discussed control memory. Then we have discussed control unit. This is the control unit. Now, complete function of microprogrammed control unit. अब वो किस तरीके से काम कर रही है? सबसे पहले हमने कहा control unit के अंदर कहीं से आपके पास instruction, address वगैरह सब आएगा. फिर हमने बात करी control unit के architecture की. एक sequential logic है जो इसको काम कराएगा. Okay? कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर से एड्रेस रीड करेंगे, देन कंट्रोल मेमोरी से इंस्ट्रक्शन फेच करेंगे एंड उसको एग्जीक्यूट कराएंगे. कहाँ पर डालेंगे? बफर रजिस्टर में डाल के उसको एग्जीक्यूट कराएंगे. क्लियर. नाउ अब ये पूरा का पूरा यूनिट कैसे काम करता है उसको समझेंगे. लिसन केयरफुली प्लीज. इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में क्या होती है? इंस्ट्रक्शन. इंस्ट्रक्शन को डिकोड करेंगे. डिकोड करने के बाद आपको ये पता लगेगा दैट व्हाट ऑपरेशन इज गोना टू बी परफॉर्म, कौन सा ऑपरेशन आप परफॉर्म करेंगे, उस ऑपरेशन के लिए आपको कौन कौन से कंट्रोल सिग्नल्स की रिक्वायरमेंट है. जिन कंट्रोल सिग्नल्स की आपको रिक्वायरमेंट है वो आप कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर से रीड करोगे. कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर में एड्रेस आ जाएगा कि मुझे ये C1, C2, C3 चाहिए. वो C1, C2, C3 का कोड कंट्रोल मेमोरी में लिखा होगा. कंट्रोल मेमोरी से उनको एग्जीक्यूट कराएंगे. इंस्ट्रक्शंस को कहाँ डालेंगे? कंट्रोल बफर रजिस्टर में. कंट्रोल बफर रजिस्टर उन कंट्रोल सिग्नल्स को डिकोड करेगा. C1, C2, C3 को डिकोड करेगा. आफ्टर डिकोडिंग C1, C2, C3, इट विल चेक दैट
व्हाट ऑपरेशन इज परफॉर्म मींस कौन सा डेटा कहां से लेकर कहां देना है, कहां से रीड करना है, कहां उसको राइट करना है, दैट इज परफॉर्म्ड बाय दिस डिकोडर. ओके, सो द आउटपुट ऑफ डिकोडर इज कंट्रोल सिग्नल्स विद इन सीपीयू, कंट्रोल सिग्नल्स टू सिस्टम बस. अब ये डिकोडर जो है दो आउटपुट्स दे रहा है, ये दो आउटपुट्स कहां जाएंगी, या तो सीपीयू को जनरेट करके दोगे वो सिग्नल, कंट्रोल सिग्नल कि अब सीपीयू ने कंट्रोल करना है, या फिर आप कंट्रोल किसको करोगे, सिस्टम बस को, जहां से डेटा ट्रेवल हो रहा है. वन मोर थिंग दिस डिकोडर इज डूइंग एंड दैट थिंग इज दैट डिकोडर इज नाउ नेक्स्ट एड्रेस कंट्रोल. नाउ डिकोडर क्या कर रहा है, सीक्वेंसिंग लॉजिक के पास एक इनपुट दे रहा है जो नेक्स्ट एड्रेस की बात कर रहा है. नेक्स्ट एड्रेस का मतलब क्या है, एक ऑपरेशन जो आपने रीड करना था यहां से, वो एक ऑपरेशन यहां तक आते-आते कंप्लीट हो गया. नाउ डिकोडर इज रीसेटिंग दिस सीक्वेंसिंग लॉजिक. अब रीसेट कर दिया, फिर से जीरो से स्टार्ट होगा, पूरा ऑपरेशन रिपीट होगा. नाउ इट इज लाइक अ लूप. फर्स्ट आपने एड्रेस रजिस्टर से एड्रेस लिया, मेमोरी में डाला, रीड किया, बफर में डाली इंस्ट्रक्शन को, डिकोड किया, डिकोड करके आपको पता लग गया कंट्रोल सिग्नल क्या है, ये सीपीयू का कंट्रोल सिग्नल है या बस का कंट्रोल सिग्नल है. आप प्रोसेसर को कंट्रोल कर रहे हो एग्जीक्यूशन का, या आप डेटा के ट्रेवलिंग कंट्रोल कर रहे हो. ओके, जो भी कर रहे हो वो पर्टिकुलर कंट्रोल सिग्नल चला जाएगा. एंड देन डिकोडर इज रीसेटिंग दिस सीक्वेंसिंग लॉजिक टू नेक्स्ट कंट्रोल सिग्नल. अब नेक्स्ट कंट्रोल सिग्नल आएगा. सीक्वेंसिंग लॉजिक के पास आपके पास तीन इनपुट है. ओके, तीन इनपुट है, सॉरी दो इनपुट है, और दोनों इनपुट ALU से आ रही है. दो इनपुट्स हैं, फ्लैग्स एंड क्लॉक. फ्लैग्स एंड क्लॉक, जो फ्लैग्स है वो भी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट से कनेक्टेड है, और जो क्लॉक है वो भी अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट से कनेक्टेड है. नाउ व्हाई क्लॉक इज कनेक्टेड विद अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, द आंसर इज क्लॉक परफॉर्म सिंक्रोनाइजेशन. क्लॉक परफॉर्म सिंक्रोनाइजेशन, ALU वो क्लॉक के ऊपर काम कर रहा है, मींस वो एक पर्टिकुलर टाइम T1 पे, T2 पे, T3 पे, TN पे काम कर रहा है. अगर वही सेम काम आपका कंट्रोल यूनिट दोनों में टाइम मिसमैच होगा, अगर दोनों की सीक्वेंस, दोनों की सिंक्रोनाइजेशन मिसमैच होगी, तो आपका जो प्रोसेसर है उसमें डिले जनरेट होगा. प्रोसेसर में डिले जनरेट होगा, मींस मैंने डेटा मांगा, ओके, आपने डेटा 2 घंटे के बाद दिया, उसको 2 घंटे का जो टाइम था ALU का, वो 2 घंटे वेस्ट हो गए. ओके, सो बेसिकली क्या है, सेम टाइम जब ALU ने सिग्नल जनरेट किया, कंट्रोल सिग्नल भी तभी पास हो, दोनों एक ही टाइम पर काम करें. ऐसा नहीं कि एक अपना अलग काम कर रहा है, दूसरा अलग काम कर रहा है. दैट इज सिंक्रोनस डिवाइसेस. क्लॉक प्रोवाइड सिंक्रोनाइजेशन एंड दोज डिवाइसेस व्हिच वर्क्स ऑन सेम क्लॉक आर नोन एज सिंक्रोनस ट्रांसमिशन और सिंक्रोनस एग्जीक्यूशन. इफ द डिवाइसेस आर एग्जीक्यूटिंग ऑन डिफरेंट क्लॉक्स देन इट मींस असिंक्रोनस. इफ द डिवाइसेस आर एग्जीक्यूटिंग ऑन डिफरेंट क्लॉक्स इट मीन्स दे आर असिंक्रोनस. उनमें सिंक्रोनाइजेशन नहीं है, दोनों का टाइमिंग सिग्नल अलग अलग है, दोनों अलग अलग काम कर रहे हैं. नाउ कंट्रोल यूनिट हैज इनपुट्स एंड आउटपुट्स. इनपुट क्या है उसके पास, इंस्ट्रक्शन की इनपुट आई, ALU के फ्लैग्स आए, क्लॉक आई, ये तो उसने इनपुट लिया. आउटपुट में क्या देगा वो, सिर्फ कंट्रोल सिग्नल्स. ओके, नाउ दिस इज द फंक्शन ऑफ कंट्रोल यूनिट. ये है कंट्रोल यूनिट का काम, और वो किस तरीके से करेगा, टू एग्जीक्यूट एन इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग लॉजिक यूनिट इश्यूज अ रीड कमांड. रीड कमांड इशू करेगा कि अब आप ये ऑपरेशन परफॉर्म करिए. देन द वर्ड होल एड्रेस, द वर्ड हुज एड्रेस इज स्पेसिफाइड इन द कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर. जो एड्रेस आपने एड्रेस रजिस्टर में डाला है, दैट इज रीड इन टू कंट्रोल बफर रजिस्टर. उस एड्रेस को रीड किया जाएगा, और वहां से जो डेटा है वो बफर रजिस्टर में डालेंगे. देन कंटेंट ऑफ बफर रजिस्टर जनरेट्स कंट्रोल सिग्नल. वहां से कंट्रोल सिग्नल C1, C2, C3 जनरेट होगा. एंड नेक्स्ट एड्रेस इंफॉर्मेशन फॉर सीक्वेंसिंग लॉजिक यूनिट. अगले एड्रेस की इंफॉर्मेशन भी जनरेट होगी सीक्वेंसिंग लॉजिक के लिए, सो दैट यू अब वो नेक्स्ट ऑपरेशन परफॉर्म करें. नाउ सीक्वेंसिंग लॉजिक यूनिट लोड्स अ न्यू एड्रेस इनटू एड्रेस रजिस्टर बेस्ड ऑन द नेक्स्ट एड्रेस इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड फ्रॉम बफर रजिस्टर एंड ALU फ्लैग्स. ALU फ्लैग्स से और बफर से जो वैल्यू निकली है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि अब अगली इंस्ट्रक्शन कौन सी एग्जीक्यूट होगी, और वही इंस्ट्रक्शन का एड्रेस यहाँ लोड किया जाएगा, उसी को वो यहाँ से रीड करेगा, एग्जीक्यूट करेगा, उसका कंट्रोल सिग्नल जनरेट होगा, एंड वही ऑपरेशन परफॉर्म होंगे. मीन्स कभी आपको C1 लेना है, कभी आपको C3 लेना है, कभी आपको C9 लेना है, तो वो सारा काम
इस तरीके से ये कंट्रोल यूनिट परफॉर्म करेगी। क्लियर हुआ? नाउ आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ईच माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग लॉजिक यूनिट लोड्स अ न्यू एड्रेस इनटू कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर। इट इज द सेम थिंग व्हिच आई हैव टोल्ड यू, सो जस्ट रीड दिस, यू विल गेट द थिंग्स वेरी गुड क्लियर। ओके, वेल दिस इज ऑल फॉर टुडे। थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस लिसनिंग। Please feel free to ask for queries. You can find our contact information in the description box just below the video. Thank you once again. Have a nice day. Thank you.